Hello kids, welcome to our channel Cultivate Kids where learning is always fun. Subscribe to our YouTube channel. चित्रावत चिड़ियाघर। यह एक चिड़ियाघर का चित्र है। चित्र में बहुत सारे लोग दिखाई दे रहे हैं। सब लोग यहाँ जानवर देखने आए हैं। ये सब दरियाई घोड़े के बाड़े के चारों ओर खड़े हैं। एक शरारती बच्चा दरियाई घोड़े पर पत्थर फेंक रहा है। हमें जानवरों को दूर से देखना चाहिए। हमें उन्हें परेशान नहीं करना चाहिए। मुझे भी जानवर को देखना अच्छा लगता है। धन्यवाद।